Good morning, students. So, beta, yesterday we were doing differences between domestic business and international business. We had already covered 4-5 points, but let me repeat all the points in a summarized way. First, basis of differentiating between domestic and international business is that is the nationality of buyers and sellers. So domestic business is the business taking place within the geographical boundaries of one nation. So obviously the buyer and sellers which participate in the domestic business, they both belong to same nation, so they have same nationality. Whereas in case of international business, which means business transactions taking place amongst different nations of the world. So here, obviously, the nationality of the buyers and sellers who participate in the international business would be different. Second point of difference, nationality of other stakeholders. But whenever we engage in any business transaction, buyer and seller, two parties are there. But there are other stakeholders also. Stakeholders मतलब जिसका interest है, ठीक है, जो affect होते हैं in transaction से. So in case of domestic business, the stakeholders that could be supplier, that could be employees, middlemen, shareholders, investors, or partners. They are usually citizens of the same country, ठीक है. Whereas in case of international business, the stakeholders like suppliers, employees, middlemen, investors, partners, they are from different nations. Next, mobility of factors of production. So mobility, as I explained yesterday, refers to movement. So in case of domestic business, the factors of production, main factors of production जो mobile होते हैं बेटे, they are labor and capital. Land mobile नहीं होता, है ना? तो चार factors of production mainly होते हैं, उनमें से जो mobile factors of production हैं, they are labor, capital and even entrepreneur. In case of domestic business, the degree of mobility of these factors of production, labor, capital, it is relatively more within the country. क्योंकि domestic business का मतलब है business taking place between the different states of the same country. So obviously, one can freely move from one place to another in one's own country. Whereas in case of international business, the mobility of factors of production is relatively less. If the labor wants to move from one country to another country, or we want to move our technology, capital, machinery from one country to another country, then there are certain restrictions on the part of their movement. So we can say mobility is relatively less. All right. Next is customer heterogeneity across markets. So domestic market में के जो customers हैं वो relatively homogeneous होते हैं, more homogeneous होते हैं. इंडिया का जो customer है उसका जो mind setup है, preferences हैं, tastes हैं, वो similar रहेंगी. ऐसा नहीं है कि पंजाब और महाराष्ट्र का कस्टमर जो है उनके टेस्ट बिल्कुल सेम रहेंगे. नो, बट हिट्रोजेनाइटी कम होती है क्योंकि हमारे जो कस्टम्स हैं, है ना, हमारे जो माइंड सेटअप है वो एक नेशन के लोगों का सिमिलर होता है. लाइक इन इंडिया पीपल, यू नो, हम हर चीज की वर्थ निकालने में बिलीव करते हैं. हम ऐसा नहीं करते, हमने एक चीज ले ली तो हम कहते हैं कि ये 10-15 साल तक हम उसको यूज करते हैं, जब तक उसकी अच्छी
यू नो यूज ना हो जाए तब तक हम उसको डिस्कार्ड नहीं करते हैं. वेयर एज यूएसए में लोगों के माइंड सेटअप अलग है, उन्होंने कोई भी चीज 2-3 साल यूज करनी है फिर उसको डिस्पोज ऑफ कर देना है. ठीक है, तो इस तरह के माइंड सेटअप की मैं बात कर रही हूँ. ये ऑल ओवर द वर्ल्ड अगर हम देखेंगे तो कस्टमर्स हिट्रोजीनियस है. ठीक है, उनकी लैंग्वेजेस, उनके प्रेफरेंसेस, उनका माइंड सेटअप, उनके कस्टम्स, ये हिट्रोजीनियस है. वेयर एज विद इन द कंट्री दीज आर रिलेटिवली मोर होमोजीनियस. क्लियर? Anyone having any doubt till this point? All right. Next, bete, differences in business systems and practices. So, jo business system or practices hai, wo within the country, they are relatively more homogeneous. India mein, chahe aap Punjab ki baat karo, Delhi ki baat karo, Orissa ki baat karo, ठीक है, बिजनेस सिस्टम्स और जो प्रैक्टिसेस हैं वो सिमिलर हैं. वेयर एज इन केस ऑफ डिफरेंट कंट्रीज बिजनेस सिस्टम्स एंड प्रैक्टिसेस दे वेरी कंसिडरेबली. ठीक है, हर कंट्री का अपना एक बिजनेस सिस्टम होता है, अपनी प्रैक्टिसेस होती हैं, तो उसके अकॉर्डिंग वो चलते हैं. नेक्स्ट है पॉलिटिकल सिस्टम एंड रिस्क. डोमेस्टिक बिजनेस is subject to the political system and risks of one single country. अब हमारा जो political system है पूरी country में same है, तो in case there is a change in the political system, so of course there is going to be a risk. लेकिन ये जो risk है वो सिर्फ एक single country का है. जैसे अगर हम अपने गुड्स भेज रहे हैं दूसरे स्टेट में और अगर कोई गवर्नमेंट में चेंज आ जाता है और गवर्नमेंट वो पॉलिसीज चेंज कर देती है, तो यस वी मे सफर लॉसेस, वी आर एक्सपोज टू रिस्क. बट इन दिस केस देयर इज जस्ट वन रिस्क दैट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मे चेंज एंड हेंस द पॉलिसीज मे चेंज, दे मे गो अगेंस्ट अस और इवन दे मे गो इन अवर favor. Whereas but when we are indulging in international business, so we are you know transacting with say China, with Mexico, with Canada, with Europe, so in this case we are exposed to risk of change in the political system of different countries. Alag alag countries mein alag alag political system hai. Agar kisi mein bhi government change ho gayi, suppose karo हमने यूएस में गुड्स भेजे और चाइना में भेजे, दोनों में गवर्नमेंट चेंज हो गई और हमारे गुड्स की डिमांड एकदम जीरो हो गई, या कुछ ऐसा गवर्नमेंट ने पॉलिसीज में चेंज लाया कि हमारे गुड्स वहां पे जाके महंगे बिकने लग गए, तो वी विल बी इन लॉस. ठीक है, सो बिकॉज डिफरेंट कंट्रीज हैव डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम, सो देयर इज अ डिफरेंट डिग्री ऑफ रिस्क. तो ये जो रिस्क है कई बार इंटरनेशनल बिजनेस में बैरियर बन जाता है. राइट, ओके, सो कमिंग टू द सेवेंथ पॉइंट, बिजनेस रेगुलेशंस एंड पॉलिसीज. जब हम डोमेस्टिक बिजनेस करते हैं बेटे, तो जो रूल्स हम फॉलो करते हैं, जो पॉलिसीज हैं, जो लॉज हैं, जो टैक्सेशन सिस्टम है, वो सिंगल कंट्री का है, पूरी कंट्री में यूनिफॉर्म है, सेम है. जैसे आप इंडिया में कहीं भी ट्रांजैक्शन करते हो, किसी भी स्टेट में इंडिया में बेचते हो, तो जीएसटी सेम रेट है, चाहे आप पंजाब में बेच लो, चाहे आप कर्नाटक में बेच लो. अलग अलग कमोडिटी के, मतलब अगर लेट अस से एक आप बिस्किट्स का बिजनेस कर रहे हैं, तो पंजाब में अगर उसके ऊपर 5% जीएसटी है, तो कर्नाटक में भी उसके ऊपर 5% जीएसटी लगेगा. तो जो रूल्स हैं या बाकी के पॉलिसीज हैं जो डोमेस्टिक बिजनेस करते हुए आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं, वो पूरी कंट्री की सेम रहती हैं. लेकिन
इंटरनेशनल बिजनेस ट्रांजेक्शन जब आप करते हो बेटे, नेचुरली आप डिफरेंट कंट्रीज के साथ कर रहे हो, तो हर कंट्री में अलग अलग लॉज है, अलग अलग पॉलिसीज है, अलग अलग टैक्सेस है, ठीक है. सो दिस यू हैव टू कीप इन माइंड व्हाइल डूइंग इंटरनेशनल बिजनेस. ये कॉम्प्लिकेशन अराइज करता है आपके लिए, एक बैरियर होता है ये इंटरनेशनल बिजनेस के लिए, कि आपको डिफरेंट कंट्रीज के रूल्स को फॉलो करना पड़ता है. ओके, द लास्ट पॉइंट, करेंसी यूज्ड इन बिजनेस ट्रांजेक्शंस. सो इन केस ऑफ बेटे डोमेस्टिक बिजनेस, आप इंडिया में कहीं पर भी ट्रांजेक्शन कर लो, आपको रुपीज की टर्म में ट्रांजेक्शन होगी. आपको कोई कन्वर्जन की जरूरत नहीं है, आपको कोई इस तरह का रिस्क नहीं है कि आपको पहले फॉरेन करेंसी खरीदनी है. अगर महंगी होगी फॉरेन करेंसी तो आपको गुड्स जो है वो महंगे पड़ेंगे, अगर सस्ती हो गई और आप एक्सपोर्टर हैं तो आपको नुकसान होगा. इस तरह का आपको कोई रिस्क नहीं है, क्योंकि डोमेस्टिक बिजनेस में डोमेस्टिक कंट्री की ही करेंसी यूज की जाती है. वेयर एज इंटरनेशनल बिजनेस ट्रांजेक्शंस इन्वॉल्व यूज ऑफ करेंसीज ऑफ मोर देन वन कंट्री. सो इन केस यू आर ट्रांजेक्टिंग विद यूएस, यू हैव टू बाय डॉलर्स. सपोज करो जब आपने डील करी थी, ठीक है, आप व्हेन यू एंटर्ड इनटू द ट्रांजैक्शन, से फॉर $1 billion, एट दैट टाइम $1 फॉर वाज फॉर ₹60, $1.60 का आता था आपकी ट्रांजैक्शन की $1 billion के लिए. इसका मतलब आपको ₹60 billion देने पड़ेंगे उस ट्रांजेक्शन के लिए, उस डील के लिए. अब क्या हुआ, ये डील 3 महीने बाद मटेरियलाइज हुई, 3 महीने बाद प्रोडक्शन बन के आई. आपको फोन आ गया आपके सप्लायर का कि आप अपना माल उठा लीजिए, $1 billion भेज दीजिए. अब आप $1 billion लेने गए, पहले डॉलर कितने का था, ₹60 का था, तो आपको ₹60 billion जो है रुपीज से आपके $1 billion आ जाना था. अब आप मार्केट में गए तो अब $1.61 का हो गया है. अब आपको कितने रुपी देने पड़ेंगे $1 billion के लिए, ₹61 billion. यानी आपको ₹1 billion का सीधा लॉस हो गया. ये चीजें आपको माइंड में रखनी पड़ती हैं जब आप इंटरनेशनल बिजनेस में इंडल्ज करते हो, ठीक है. बिकॉज दी international business transactions, they involve the use of currencies of more than one country. ठीक है बेटे? All right. So next is benefits of international business. Scope of international business, like I told you, is not in our syllabus. So coming to the benefits of international business, like अभी हमने पढ़ा क्या difference है domestic और इंटरनेशनल बिजनेस में. तो वो पढ़ के हो सकता है आप थोड़ा सा डर से गए हो, जब मैंने बताया कि इंटरनेशनल बिजनेस में डिफरेंट करेंसी का इस्तेमाल होता है, डिफरेंट कंट्रीज की रूल्स, रेगुलेशंस, पॉलिसीज, टैक्सेशन सिस्टम आपको फॉलो करना पड़ता है. जितनी कंट्रीज में आप इंगेज होते हो उन सबका पॉलिटिकल सिस्टम डिफरेंट होता है. सो यू आर एक्सपोज टू हायर अमाउंट ऑफ रिस्क इन केस ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस. काफी कॉम्प्लिकेटेड है इंटरनेशनल बिजनेस करना, कॉम्प्लिकेशन ज्यादा है, रिस्क ज्यादा है, ठीक है. सो इट माइट जस्ट अकर टू यू, देन व्हाई वुड शुड वी एंगेज इन इंटरनेशनल बिजनेस. इतना मुश्किल है अगर इंटरनेशनल बिजनेस करना, व्हाई शुड वी एंगेज इन इंटरनेशनल बिजनेस. बेटे देयर आर सर्टन बेनिफिट्स ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस. इंटरनेशनल बिजनेस में जब हम इंगेज होते हैं तो हमारी कंट्रीज को भी बेनिफिट मिलता है, और जो फर्म्स हैं स्पेसिफिकली जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करती हैं, यानी जो इंटरनेशनल बिजनेस में इंगेज होती हैं, उनको भी बेनिफिट मिलता है, ठीक है. सो वी विल बी स्टडिंग द बेनिफिट्स ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस टू बोथ कंट्रीज एज वेल एज टू द फर्म. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, benefits to countries. So first benefit, anyone, can you tell me what benefit do we get
What benefit does a country get by engaging itself in international business? कोई भी country अगर international business करती है तो उसका उसको क्या benefit मिलता है? Okay, just wait, Himanshu. Yes. Ma'am, in the first benefit is that they earn foreign exchange. All right. And what do we get by earning foreign exchange? Why are we so interested in, you know, earning foreign exchange? Ma'am, because by earning foreign exchange, there's a possibility that in the growth of the economy of the country would be enhanced. Would be? Ma'am, would be improved. Okay, well tried. Anyone else? क्योंकि मैम जितना ज्यादा हम फॉरेन एक्सचेंज फॉरेन ट्रेड करेंगे हमारी इकोनॉमी की वैल्यू उतनी बढ़ेगी. एनीवन एल्स? ओके, सो वेल ट्राइड हिमांशु. ही सेड दैट व्हेनेवर कंट्री एंगेजेस इटसेल्फ इन द इंटरनेशनल बिजनेस इट गेट्स फॉरेन एक्सचेंज. ठीक है, बिल्कुल ठीक है. फॉरेन एक्सचेंज अर्न करती हैं. हम अगर एक्सपोर्ट करेंगे, यूएस में एक्सपोर्ट करेंगे तो हमें डॉलर्स आएंगे. अब क्वेश्चन ये है, व्हाई आर वी सो इंटरेस्टेड इन यू नो अर्निंग फॉरेन एक्सचेंज? हमने फॉरेन एक्सचेंज का क्या करना है? फॉरेन एक्सचेंज हमारे लिए किस तरह से बेनिफिशियल है? बेटे, फॉरेन एक्सचेंज अगर हमारे पास होगी तो हम उस फॉरेन एक्सचेंज से वो गुड्स एंड सर्विसेस फॉरेन कंट्री से खरीद सकते हैं जो हम केपेबल नहीं है अपनी कंट्री में बनाने के लिए. जैसे अभी हमें चाहे बहुत हम यू नो हमारी कंट्री कोई नई कंट्री नहीं है, 70 से ज्यादा इयर्स तो हमें इंडिपेंडेंस को हो गए हैं, लेकिन फिर भी हम उस स्टेज ऑफ डेवलपमेंट पर नहीं पहुंचे हैं कि हम अपनी कंट्री में एडवांस्ड टेक्नोलॉजी यूज कर सकें, एडवांस्ड कैपिटल गुड्स बना सकें. कैपिटल गुड्स मतलब मशीनरी, प्लांट. आप किसी भी बड़ी फैक्ट्री में जाके देख लो, वहां पे जो मशीनरी होगी दैट विल आइदर बी यू नो जर्मनी मेड और जापान मेड और यूएस मेड. इंडियन मेड कैपिटल गुड्स अभी भी हमारे पास नहीं है. ठीक है, तो इसका मतलब हमें कैपिटल गुड्स इंपोर्ट करने पड़ते हैं. उन कैपिटल गुड्स को इंपोर्ट करने के लिए हमें फॉरेन एक्सचेंज की जरूरत पड़ती है. तो ये फॉरेन एक्सचेंज हमें कब कहाँ से मिल सकती है? इंटरनेशनल बिजनेस से. जब हम एक्सपोर्ट करेंगे तो वी विल गेट फॉरेन एक्सचेंज, एंड दिस फॉरेन एक्सचेंज कैन बी यूज्ड टू बाय कैपिटल गुड्स और टू मेक यूज ऑफ टेक्नोलॉजी. पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, हमें पता है हमारी कंट्री में ऑयल रिजर्व्स इतने नहीं है जितने साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में हैं, और डिमांड हमारी कंट्री में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की बहुत ज्यादा है. तो उन इसका मतलब हमें पेट्रोल हमेशा इंपोर्ट करना पड़ता है ना. तो उसको इंपोर्ट करने के लिए हमें फॉरेन एक्सचेंज चाहिए या नहीं? इसी तरह से फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स हैं, और भी बहुत ज्यादा प्रोडक्ट्स हैं जो कि हमारी कंट्री में अवेलेबल नहीं है, उनको हमें इंपोर्ट करना पड़ता है. ठीक है, सो वो इंपोर्ट हम कैसे कर सकते हैं अगर हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज होगी? फ्रॉम वेयर डू वी गेट फॉरेन एक्सचेंज? बाय इंडल्जिंग इन इंटरनेशनल बिजनेस. ठीक है, सेकेंड पॉइंट इज मोर एफिशिएंट यूज ऑफ रिसोर्सेज. बेटे, जो इंटरनेशनल बिजनेस है वो एक फंडामेंटल प्रिंसिपल के बेसिस पर काम करता है. क्या? प्रोड्यूस व्हाट योर कंट्री कैन प्रोड्यूस मोर एफिशिएंटली एंड ट्रेड द सरप्लस प्रोडक्शन विद अदर कंट्रीज टू प्रोक्योर व्हाट दे कैन प्रोड्यूस मोर एफिशिएंटली. अगर मेरी कंट्री वीट की प्रोडक्शन में स्पेशलाइज करती है तो मैं वीट ही प्रोड्यूस करूंगी, मैं खूब लार्ज स्केल पे वीट प्रोड्यूस करूंगी. ठीक है, और
अपनी डोमेस्टिक कंट्री में वीट की डिमांड पूरी होने के बाद जो सरप्लस वीट मेरी कंट्री में बच जाएगी उसको मैं उस कंट्री को बेचूंगी जो कि अपनी कंट्री में वीट को प्रोड्यूस नहीं कर सकते एफिशिएंटली। वो राइस में स्पेशलाइज्ड है तो वो अपनी वो क्या करेंगे, वो अपनी कंट्री में राइस प्रोड्यूस करेंगे, मैक्सिमम राइस प्रोड्यूस करेंगे और जो सरप्लस राइस है उसको वो एक्सचेंज करेंगे वीट के साथ। हमारी कंट्री में वीट का सरप्लस पड़ा हुआ है, उनके पास राइस का सरप्लस पड़ा हुआ है, ठीक है। क्यों सरप्लस आया? क्योंकि हमारी जो स्पेशलाइजेशन है वो वीट की प्रोडक्शन में है। अगर हम ऐसे करते कि हम अपनी कंट्री में वीट भी प्रोड्यूस करते और राइस भी प्रोड्यूस करते तो क्योंकि राइस की स्पेशलाइजेशन हमारे पास नहीं है तो हमारे रिसोर्सेज वेस्ट होते। अगर वो अपने एक एकड़ में 100 क्विंटल राइस प्रोड्यूस कर सकते हैं और क्योंकि हमारी सॉइल राइस के लिए स्पेशलाइज नहीं है तो हम एक एकड़ में सिर्फ 50 क्विंटल राइस प्रोड्यूस कर पाएंगे। सो इजंट इट बेटर कि आप वीट की प्रोडक्शन करो जिसमें आप स्पेशलाइज करते हो और सरप्लस वीट को आप किसके साथ एक्सचेंज करो? विद द राइस विच द अदर कंट्री कैन प्रोड्यूस मोर एफिशिएंटली। तो इससे क्या होगा बेटे, जब कंट्रीज इस प्रिंसिपल के बेसिस पर ट्रेड करती हैं दे एंड अप प्रोड्यूसिंग मच मोर देन व्हाट दे कैन प्रोड्यूस। जब वो अलग अलग अगर वीट भी प्रोड्यूस करें राइस भी प्रोड्यूस करें वो दोनों की दोनों तो उस केस में उनकी प्रोडक्शन जो है वो कम रहेगी। वेयर एज अगर एक कंट्री वीट में स्पेशलाइज करती है वो वीट ही प्रोड्यूस करे, दूसरी कंट्री राइस में स्पेशलाइज करती है वो राइस ही प्रोड्यूस करे और आपस में उसको एक्सचेंज कर ले, इससे रिसोर्सेज विल बी मोर एफिशिएंटली यूज्ड बिकॉज वी नो स्कार्सिटी ऑफ रिसोर्सेज इज द ग्लोबल प्रॉब्लम। हर कंट्री को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, हर कंट्री के जो रिसोर्सेज हैं वो स्केयर्स हैं, ठीक है। तो इसीलिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के उनकी ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करने के लिए इंटरनेशनल बिजनेस इज द सॉल्यूशन, ठीक है बेटे। अभी यहां तक बेटे किसी को कोई डाउट